अच्छा अच्छा भाई बताएगा कौन अच्छा सबसे फेवरेट नेता कौन सा है? किसी से पूछती हूँ, चलो कौन बताएगा? किसी का कोई फेवरेट नेता है? हाँ भाई तुम बताओ, हमारा फेवरेट नेता कौन है? हाँ बताओ बताओ तुम बताओ। अखिलेश यादव फेवरेट है? अच्छा क्यों फेवरेट है ये भी बताओ, क्यों फेवरेट है ये भी पता होना चाहिए। वो अच्छे नेता है, अच्छे काम किए हैं यूपी के लिए। जैसे तमाम भर्तियां निकाली है, तमाम युवाओं को नौकरी भर्ती की है, युवाओं को नौकरी दी, इसलिए अच्छे नेता है। वेरी गुड, चलो भाई आज के इस अवसर पर ज्यादा कुछ न कहते हुए बच्चों को ढेर सारे शुभाशीष, बहुत सारा मेरा प्यार। ऐसे ही देश दुनिया में क्या हो रहा है उसको जानते रहिए, टीवी देखते रहिए, अखबार पढ़ते रहिए और ज्यादा से ज्यादा जानकारी जिसके पास होती है वही इस दुनिया में आगे बढ़ता है, आत्मनिर्भर बनता है। तो पुनः आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन।